क्रेजी XYZ ने तो इस वीडियो में कर दिया धमाका। जी हाँ दोस्तों, बना डाली वर्ल्ड लार्जेस्ट एलिफेंट टूथपेस्ट। एक्सपेरिमेंट के लिए उन्होंने 50 लीटर हाइड्रोजन पेरोक्साइड लिया और उसको एक बड़ी सी टंकी में डाल दिया। फिर इसमें पानी, विम की 2 बॉटल्स और कलर डालकर मिक्स कर लिया। यहाँ पर सब मिक्स हो रहा है, तब तक आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और लाइक भी कर दीजिएगा। सब मिक्स होने के बाद इन्होंने 2 बाल्टी पोटेशियम परमैंगनेट को पानी में मिक्स करके इस बड़े से कंटेनर में डाल दिया। और अब देखिए दोस्तों एक्सपेरिमेंट का रिजल्ट। अगर इस एक्सपेरिमेंट का रिजल्ट आपको अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।